नमस्कार दोस्तों, तो आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सफ़र तक पे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। दोस्तों ग्रेजुएट लेवल पे जो वैकेंसी निकली है, इसका एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर 5/24 जो है, इसमें आपकी जो है दोस्तों कौन कौन पोस्ट पे आपकी टाइपिंग टेस्ट देनी पड़ेगी, और जो है इसमें कितनी स्पीड होनी चाहिए टाइपिंग की, और अगर कोई हिंदी में देना चाहते हैं तो कौन से फ़ॉन्ट पे उनको प्रैक्टिस करना चाहिए, साथ में आपकी स्पीड कितनी होनी चाहिए जिससे कि आप एग्जामिनेशन के दौरान अगर कैसा भी सिचुएशन होता है तो आप आसानी से उसमें जो है जो क्वालिफाइंग स्पीड है उसमें आप परफॉर्म कर सकते हो। तो इस सब चीज़ों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों जो आपकी टाइपिंग पोस्ट जो है, इसमें आपकी जो ग्रेजुएट लेवल पे जितनी भी वैकेंसी निकली है, इसमें टोटल 5 पोस्ट है। उसमें आपका जो 2 पोस्ट सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर अकाउंट असिस्टेंट, इस दोनों पोस्ट के लिए ही ओनली टाइपिंग टेस्ट आपको देना होगा, बाकी में टाइपिंग टेस्ट नहीं है। तो अगर आप कोई भी अगर इस जॉब के लिए इच्छुक हैं, क्योंकि ये जो जॉब है ये ऑफिस की जॉब है, इसमें आपकी पोस्टिंग जो है वो आपकी डीआरएम ऑफिस में होती है। तो अगर कोई भी कैंडिडेट इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं तो उनको टाइपिंग की प्रैक्टिस जो है दोस्तों अभी से ही स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि टाइपिंग जो है इतनी इजी नहीं रहने वाली है। तो दोस्तों ये दोनों पोस्ट जो है बहुत अच्छी पोस्ट है, और साथ में इसमें आपको टाइपिंग क्वालिफाई करना पड़ेगा अगर आप ये जॉब लेना चाहते हैं तो दोस्तों ये दोनों पोस्ट जो है आप देख सकते हैं, SC/CT सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर अकाउंट असिस्टेंट, ये दोनों पोस्ट के लिए टाइपिंग देनी होगी आपको। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन टाइपिंग देगा, किसको ये टाइपिंग टेस्ट में बैठने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जितने कैंडिडेट आपका CBT 1 देंगे, CBT 1 जितने देंगे उनसे जो है CBT 2 के लिए 15 गुना कैंडिडेट को CBT 2 में सेलेक्ट किया जाएगा। आपको पता होगा ये चीज़ कि CBT 2 में जो है वैकेंसी के 15 गुना कैंडिडेट लिया जाएगा। टाइपिंग के लिए दोस्तों जो है आपका वैकेंसी का 8 गुना कैंडिडेट लिया जाएगा। तो अगर मान लीजिए किसी भी, जैसे कि अजमेर में अजमेर डिवीज़न जो है उसमें आपका सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की टोटल 30 पोस्ट हैं, तो 8 गुना वैकेंसी, मतलब दोस्तों टोटल 240 कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ओनली 240 कैंडिडेट। तो अगर आपको ये पोस्ट चाहिए तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा कंपटीशन है। उस जोन में जितनी सीट है उसका 8 गुना कैंडिडेट में आपको आनी पड़ेगी। तो यही एलिजिबिलिटी है कि आपको जो है उस वैकेंसी के 8 गुना कैंडिडेट में आ जाना है। जैसे किसी में मान लीजिए हो सकता है कि 15 ही वैकेंसी हो, तो आपको जो है 120 कैंडिडेट में आपको आना है। वैकेंसी के 8 गुना कैंडिडेट में अगर आप आ रहे हैं तो आप टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि स्पीड की दोस्तों, तो स्पीड जो है आपका ये जो है 30 वर्ड पर मिनट, अगर आप इंग्लिश में प्रैक्टिस करते हो तो आपको 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, और अगर आप हिंदी में प्रैक्टिस करते हो तो आपकी 25 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। हिंदी वाली एक्चुअली थोड़ी टफ होती है, इसीलिए इसमें जो है थोड़ा वर्ड कम है। इंग्लिश थोड़ा इजी होता है, इसीलिए इसमें वर्ड जो है थोड़ा ज़्यादा आपको पर मिनट करना पड़ेगा। दोस्तों ये वर्ड 30, अगर आपकी एग्जैक्ट 30 आ रही है तो एग्जामिनेशन में आपको जो है प्रॉब्लम हो सकती है। आपकी स्पीड अराउंड 40 के अराउंड होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि अगर आप 40 प्रैक्टिस करके जाओगे, 40 अगर आपकी नॉर्मल आपके घर में या जहाँ कहीं भी आप प्रैक्टिस करने जाते हो वहाँ पे अगर 40 आ रही है, तभी आपका सेंटर में 30-35 के अराउंड में आ सकता है। क्योंकि एग्जामिनेशन में प्रेशर जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा होता है। वहाँ पे जब लगभग 100-150 कैंडिडेट साथ में जब टाइपिंग टेस्ट देते हैं तो उस समय एक अजीब सा साउंड क्रिएट होता है। हो सकता है आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो और उस प्रेशर में आप जो है सही से आपकी हाथ जो है कांपने लगती है, और उस सिचुएशन में जो है आप की स्पीड अगर अच्छी नहीं है, 40-45 की नहीं है, तो आप 30 की जो है आप नहीं कर पाओगे। 30 तक लाने के लिए आपकी 40-45 की स्पीड होनी चाहिए। तो
और उसमें से कुछ ना कुछ एरर भी हो जाता है, तो उसको माइनस करते हुए आपकी स्पीड जो है एवरेज 30 तक अगर आ जाती है तो आप क्वालिफाई कर जाओगे। नहीं तो अगर एग्जैक्ट 30 है तो वहाँ पे आप जो है बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं कर पाओगे, वहाँ पे स्पीड और आपकी गिर जाएगी और आप जो है ऑटोमेटिक रिजेक्ट कर दिए जाओगे एग्जामिनेशन से। तो इसके लिए आपकी जो है स्पीड अच्छी होनी चाहिए, तब आप जो है इतना कर पाओगे। साथ में जो है आपकी टाइपिंग स्पीड टेस्ट जो है वो 10 मिनट की होती है दोस्तों, ठीक है। 10 मिनट की होगी, उसमें आपको हर मिनट मतलब लगभग 300 प्लस वर्ड जो है आपको टाइप करना होगा। 300 वर्ड जो है टाइप करना होगा, तो एक वर्ड दोस्तों 5 जो अल्फ़ाबेट होते हैं या 5 कैरेक्टर मान लीजिए, 5 कैरेक्टर का एक वर्ड माना जाता है। लगभग आपको 1500 प्लस कैरेक्टर जो है वो प्रेस करना होगा, तब जा कर के जो है वो भी करेक्ट। अगर गलत जो है वो माइनस हो जाती है, तो 1500 प्लस कैरेक्टर जो है आपको प्रेस करनी होगी, तब जा कर के आप क्वालिफाई करोगे टाइपिंग टेस्ट में सही कैरेक्टर। तो ये जो है कंडीशन होती है। वहीं पे अगर हिंदी की बात करें तो इसमें 25 है, तो अगर आपकी 30-35 के आसपास आपकी स्पीड है तो आप 25 आराम से कर जाओगे दोस्तों। अगर हम टेस्ट फॉर्मेट की बात करें तो टाइपिंग टेस्ट जो है आपकी पीसी पे कंडक्ट किया जाएगा, पर्सनल कंप्यूटर जिसे बोलते हैं। और साथ में इसमें एडिटिंग टूल या कोई स्पेल चेक का कोई आपकी फैसिलिटी नहीं होगी। कोई एडिटिंग जो आपने टाइप कर दिया है, आप जो प्रैक्टिस करते हो होम पे, तो वहाँ पे क्या होता है बैक स्पेस काम करता है, लेकिन एक्चुअल एग्जामिनेशन में आपकी बैक स्पेस काम नहीं करती है। तो वहाँ आपने जो कुछ भी एक बार प्रेस कर दिया है तो वही आपकी फाइनल होगी, तो इसीलिए प्रैक्टिस आपकी अच्छी होनी चाहिए। साथ में हिंदी की बात करें तो यहाँ पे आपके कुर्ती देवी या मंगल फ़ॉन्ट जो है आपका वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये टाइपिंग फॉर्मेट की बात थी। किन किन को टाइपिंग टेस्ट से जो है छूट मिलेगी, तो दोस्तों अगर कोई कैंडिडेट हैं जिनकी परमानेंट डिसेबिलिटी है या फिर एटलीस्ट 40% डिसेबिलिटी है, तो उनको जो है टाइपिंग टेस्ट से छूट मिल जाएगी। उनकी इसके लिए क्या होगा कि उनको एक प्रॉपर कम्पिटेंट मेडिकल अथॉरिटी से जो है सर्टिफिकेट बना करके उनको आरआरबी के वेबसाइट पे अपलोड करना होगा दोस्तों। अगर कोई परमानेंट डिसेबल कैंडिडेट हैं तो उनके लिए जो है टाइपिंग टेस्ट से छूट प्रदान किया गया है। मेरिट के लिए जो है आपको टाइपिंग टेस्ट जो है क्वालिफाई करना होगा। अगर कोई भी कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में फ़ेल हो जाते हैं तो फिर वो जो है फेल कंसीडर किए जाएंगे। तो ये जो है एक क्वालिफाइंग इन नेचर है। कोई भी पोस्ट के लिए जो भी 2 पोस्ट हैं उनके लिए आपको ये टाइपिंग मैंडेटरी क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो ये इसकी मेरिट लिस्ट है। तो आशा करते हैं कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।